बस योग बाबा जी प्रणाम। चालू रखवानो। हाँ हमको बहुत समस्या है बाबा जी। यहाँ हम 50 दिनों के लिए आई हूँ। 50 दिनों की? हाँ 35 दिन हो गया, आधा ठीक हो गए हैं, आधा अभी बाकी। क्या क्या बीमारी थी? बाबा सिर है, कब्ज है और गैस है, सारा साल मैंने नाक से पानी गिरती है, एलर्जी है, बहुत कुछ है, कमर दर्द, घुटना दर्द, आधा समस्या ठीक हो गया। बड़ा लंबा सोच करके आई। कहाँ से आई है? बंगाल से। तो इसका मतलब काफी दिनों से परेशान कर रही थी बीमारी। हाँ। क्या नाम है? बबीता सा। बबीता। हाँ भाई, इसकी हिम्मत के लिए भी दाद दो भाई। छोटी छोटी बीमारियां, लेकिन पूरी छोटी छोटी बीमारियों ने इसको ऐसा घेर लिया कि चैन से जी न पा रही थी बबीता। फिर सिर दर्द था। हाँ सिर दर्द, बार बार नाक जाम हो जाता था। हाँ, तो पूरा ही लंबा सोच के आई। हाँ तो वहाँ पतंजलि से ही दिखा रहे थे बाबा, बड़ा बाजार में। हाँ। तो वैद्य जी बोले कि आपका इलाज जोगराम में ही है, से आपको दवा से भी सेट नहीं हो रहा। सब चीज खा रहे थे, स्वासारी गोल्ड, पीड़ा नील, दवा भी काम नहीं कर रहा था। ये बड़ी बात बताई बबीता ने। हाँ। कोई दवा काम नहीं कर रही थी। फिर भी सब दवा काम कर रहा था बाबा, किंतु ये सर्दी और एलर्जी में काम नहीं कर रहा था। तो एक ठो अंग्रेजी दवा ले रहे थे वैद्य जी से पूछ कर। हाँ। बाहर में दिखाया तो वैद्य जी की दवा दिखाया जाकर कि सर सब दवा किसी तरह से यहाँ सेट कर रहा है, किंतु एलर्जी और सर्दी ये टैबलेट खाना ही पड़ता, बोला खाइए और फिर वहाँ जाइएगा तो बाबा जी सब छोड़ा देंगे। तो छूट गया ना अब दवाई? हाँ अब सब दवाई छूट गया। चलो आशीर्वाद अगले को देना। स्वामी जी प्रणाम। मेरा नाम मनीष वर्मा है, मैं खलीलाबाद गोरखपुर से हूँ। मुझे कफ कोल्ड खांसी बहुत ज़्यादा थी, लगभग 1-1.5 साल से। बहुत दवाई कराया मैंने, बहुत दवाई कराया, लेकिन कोई रिस्पांस उसका नहीं मिला। बहुत पैसा खर्च हुआ। यहाँ आने के बाद मुझे 2.5-3 दिन में फ़र्क पड़ने लगा। सारी चीज़ें ये थेरेपी करवाई, नेचुरल थेरेपी करवाई, अनुलोम विलोम किया, तमाम तरह के काढ़े पिए। अब बहुत फिट हूँ मैं। मेरा लगभग 4 से 4.5 किलो वजन भी घट गया है यहाँ पे। पहले बहुत हेल्दी था, अब बहुत पतला भी हो गया हूँ। हेल्दी नहीं, मोटा था? जी बहुत मोटा था, बहुत वजन घट गया। घर पे जाने के बाद रिश्तेदार लगभग बहुत लोग मतलब ये कहेंगे कि बहुत वो हो गया। पहचानेंगे नहीं जी। कहाँ से आए हो? जी मैं खलीलाबाद गोरखपुर साइड का हूँ। अच्छा खलीलाबाद है जी। इसको भीतर से खलल हो गई थी जी, सब ठीक हो गया।